मैं लगा रही हूँ शकरकंदी। शकरकंदी लेकर आई थी तो इसमें थोड़ी सी जड़ निकली हुई है। मैंने इसको काट लिया और इसको उगा देंगे। उगा तो दिया मैंने, पता नहीं मेरी टीवी छोड़ेगी कि नहीं छोड़ेगी। लेती है मैं इसमें लगाऊंगी। क्या करी है? काट पाया मैंने। ये मैं प्याज की जड़ों को भी लगा रही हूँ। इसमें हमें प्याज तो नहीं मिलेगी पर हमें हरे पत्ते मिल जाएंगे प्याज के।